ਉਵੇਂ ਗੁਰੂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਦੇ ਮਹਿਲ ਮੇ ਥਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਦੀ ਟਹਿਲ ਮੇ ਥਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਦੀ ਟਹਿਲ ਮੇ ਬਹਾਦਰ ਬਾਲਕੀ ਦੇਖ ਦੇਖ ਦੇ ਦੀਏ ਤਿਆਗ ਮਲ ਕੋ ਨਾਮ ਤਬਸ ਤੇਗ ਦੇ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਕਹਿ ਦਿਆ ਥਾ 8ਵੇਂ ਗੁਰੂ बाईस मंजियों में फिर तलाश की शुरू मक्खण शालुवाणे का बेड़ा पार लगाया मक्खण शालुवाणे का बेड़ा पार लगाया उसने गुरु ला धोरे ये लोगों को बताया, लोगों को बताया। चकनान की नगर बसाया नौवे बादशाह जो बाद में आनंदपुर के नाम कुछ उस देख से ही बाद में जनमार्थ खालसा उस देख ही से बाद में जनमार्थ खालसा कश्मीरी पंडितों ने लगाई वही गुहार एक धर्म को बचाने की गुरु से की पुकार बोले गुरु के रास्ते हम सी सवार देंगे हिंदुओं के वास्ते हम सी सवार देंगे हिंदुओं के वास्ते मजहब की आजादी पे करके दावेदारियाँ रोपड़ के पास दी गई थी गिरफ्तारियाँ गिरफ्तारियाँ फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे फिर दिल्ली को वो सदर में कैद थे हजारों लाखों लोग उस नदर में कैद थे उस नूर ने तो दिल्ली को पुर नूर कर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया हुआ ना जुल्म अब तलक जो छल फरेब से एक कैसा पाप हो गया औरंगजेब से एक मरहला शुरू जो पंजाब में हुआ उस काम काम गंजे रकाब में हुआ गुरु के वास्ते तो सारा कुछ लुटा दिया बड़जारा लखी शाह ने अपना घर जला दिया गुरु ने देखिए जिथे जहाँ से बल दिए जैता जी सीस लेके उसी और चल दिए उसी और चल दिए नौ साल के गोबिंद से करार किए थे आनंदपुर में पहुँच संस्कार किए थे औरों के लिए जो गुरु शहीद हो गए फिर हर मजहब के लोग ही मुरीद हो गए जो धर्म की हिफाजतों में शीस दे गए वो नफरतों को अमन की आशीष दे गए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुर को सिमरिए नवा महल्ला पढ़ ने गुर को सिमरिए नौ लिए तेग बहादुर को सिमरिए उस तेग ने ही कलम की ये नौ जलाई है सतगुरु ने ही सरताज से गाथा